हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, अभी का जैसा मौसम चल रहा है दोस्तों, इसमें आपको सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार या फिर भीगने के बाद में ज़्यादा इस तरीके की समस्या से दो चार होना पड़ता है। तो दोस्तों, अगर आपको सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार, गले में दर्द, आंखों से पानी आना, बार बार छींक आ रहा है, तो आप एक बेस्ट कॉम्बिनेशन की सिंगल टैबलेट लेकर इन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। वैसे आपको बहुत सारे कॉम्बिनेशन की दवाइयाँ आती हैं, लेकिन एक मैं ब्रांड नेम का यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, चेस्टॉन कोल्ड, जिसे सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा इसका निर्माण किया जाता है दोस्तों। जो इसके मुख्य घटक हैं चेस्टॉन कोल्ड टैबलेट के, ये दोस्तों इसमें सिट्रीजिन 5 mg का कंसंट्रेशन डाला हुआ है और फेनिलफ्रिन 10 mg का कंसंट्रेशन इसमें डाला हुआ है और पैरासीटामॉल 325 mg का कंटेंट इसमें मिला हुआ है दोस्तों। और अगर हम इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करते हैं तो दोस्तों, सिट्रीजिन जो है यह एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो बहती नाक, आंखों से पानी आना, बार बार छींक आना, इसको यह सिट्रीजिन मेडिसिन कवर करती है। साथ में सेकंड हमारा जो कॉम्बिनेशन था दोस्तों, फेनिलफेरिन कॉम्बिनेशन, यह दोस्तों एक डीकंजेस्टेंट होता है जिससे कि नेजल कंजेशन, एलर्जिक कंडीशंस और साथ में कफ और कोल्ड में इस कंटेंट का यूज़ किया जाता है। तीसरा जैसा कि वेल नोन कंटेंट है दोस्तों, पैरासीटामॉल, जो कि बुखार और दर्द को काउंटर करने के लिए यूज़ किया जाता है दोस्तों। हाँ दोस्तों, एक इसमें और मैं एक टैबलेट यूज़ करना चाहूँगा। अगर आपको इन्फेक्शियस सर्दी जुखाम है और आपके गले में तेज़ दर्द है और अगर आपको फीवर भी है दोस्तों, तो आप एक एंटीबायोटिक ऐड कर सकते हैं। इसमें दोस्तों एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल का एक टैबलेट आता है एजिथ्रोल 500 mg। इसे दोस्तों 1 टैबलेट ओडी आप कंटिन्यू 3 डेज यूज़ कर सकते हैं। इस टैबलेट से दोस्तों रेस्पिरेटरी सिस्टम के इन्फेक्शन लाइक निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिलाइटिस, फेरेंजाइटिस और साइनोसाइटिस को ठीक करता है। तो दोस्तों, आई होप यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मित्रों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जिससे मेडिकल संबंधित नई नई जानकारियाँ मिलती रहें। धन्यवाद दोस्तों।